बेटे, बहुत होगी तेरी लड़ाई। अब बैंड है, तूने मेरे पेट को मोड़ा, मेरे पेट को। ये क्यों हो रहा है? ये ग्लिच इसलिए की है, ये पता है बहुत बुरा है। शिट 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 भागो। बहुत ओपी गेमर है बॉयज, ये इतना ओपी गेमर है कि मैं इसके सामने सिर्फ 5 मिनट टिक सकता हूँ, लेकिन इसने मेरे पेट को मार दिया। डुग्गू बहुत याद आ रहा है मुझे। मेरे डुग्गू को मारा, मेरे पास कैप्टन पॉइंट की नहीं है ये। Não se esqueçam de deixar o seu joinha. Até mais, né? डुग्गू को मैं ऑफलाइन पा रहा था, और अगर आपको जानना है कि डुग्गू कौन है तो इसकी एपिसोड मैंने डाल दी है। उसमें इस बदतमीज इंसान ने आके, मैंने अभी उसका नामकरण भी नहीं किया था, और इस बदतमीज इंसान ने आके मेरे डुग्गू को मार दिया और मुझे इस फ्लैट वर्ल्ड में ले आया। इसलिए मैं इसकी जान का दुश्मन हूँ, वरना मैं तो एक मासूम सारा प्लेयर था। यस बॉयज, अब बदला है, अब बारी है। यस यस यस, डुग्गू का बदला पूरा हुआ। ये सारा सामान ले लो इसका। इसकी ऐसी तैसी मेरे डुग्गू को मार दिया, मैं छोड़ूंगा नहीं इसे। तो गाइस, डुग्गू का तो बदला पूरा हुआ। तो गाइस लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे फॉलो भी कीजिए। हम एक अभी आपको बहुत अच्छा कंटेंट देखने को भी मिलेगा, लेकिन आपको पहले इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना पड़ेगा। बाय बाय, टाटा सी।